क्या आप जानते हैं आज के समय बड़े बड़े ब्रिज को काफी तेजी से बनाया जा रहा है, क्योंकि इनको काम करने वाली जगह पर नहीं बल्कि फैक्ट्री में ही तैयार कर लिया जाता है और बाद में बड़े बड़े ट्रकों से इनके पार्ट्स को उठाकर साइट पर पहुंचाया जाता है। तो आखिर इनसे ब्रिज कैसे तैयार किए जाते हैं, तो चलिए जानते हैं। दोस्तों, पहले पिलर बनाते समय इसकी फाउंडेशन बनाने में भी काफी ज्यादा समय लग जाता था, क्योंकि इसमें कंक्रीट भरकर उसके सूखने तक रोकना पड़ता था। लेकिन अब पिलर की फाउंडेशन भी फैक्ट्री में तैयार होकर साइट पर पहुँचाई जाती है। इनमें लोहे के सरिये बाहर निकले होते हैं, जिससे पिलर के दूसरे हिस्से भी इससे जोड़े जा सके। और तो और आजकल भारत में भी इसी तरह के ब्रिज बनाए जा रहे हैं। वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें।